दोस्तों ये एलजी वॉशिंग मशीन लगभग 20 साल पुराना है जिसका वॉश वाला आज पहली बार खराब हुआ है। चलिए बताते हैं। दोस्तों इस वॉशिंग मशीन को चेक करने आए थे। कंप्लेन था जिसका वॉश वाला खाली पर तो अच्छा चलता है, कपड़ा का लोड डालने के बाद नहीं चलता है। मशीन को लाइट देने के बाद वॉश टाइम में घुमा के देखते हैं मोटर चल रहा था। गियर बॉक्स खराब हो जाने के कारण मशीन कपड़ा लोड लेकर नहीं चल पा रहा, इसीलिए आवाज कर रहा था। मशीन का पीछे का कवर खोल लेते हैं, फिर स्टार्ट करके चेक करते हैं तो गियर बॉक्स से बहुत ज़्यादा पानी आ रहा था। कस्टमर मशीन को कुछ दिन और चलाते, पानी जाने के कारण मोटर भी जल जाता। फिर कस्टमर से कहते हैं दूसरा गियर बॉक्स लगाने के लिए। कस्टमर तैयार हो जाते हैं। फिर गियर बॉक्स पर